एक छोटे से गांव में बहुत दूर एक किसान रहता था। नाम था सैम और उसकी पक्की सहेली थी डेजी नाम की गाय। हर सुबह सैम डेजी को प्यार से थपथपाता और मुस्कुराता। वो दोनों सारा दिन साथ बिताते, खेतों में काम करते और पुराने बरगद के पेड़ के नीचे बातें करते। डेजी सिर्फ एक गाय नहीं थी, वो परिवार का हिस्सा थी। जब सैम थक जाता, डेजी उसे अपनी नाक से छूती, जैसे याद दिला रही हो उनकी दोस्ती कितनी गहरी है। और ठंडी रातों में सैम ध्यान रखता कि डेजी आराम से अपने गर्म तबेले में सोए। हर मौसम में उनकी दोस्ती और पक्की होती गई, ये दिखाते हुए कि सच्चे दोस्त किसी भी रूप और आकार में मिल सकते हैं। क्योंकि कभी कभी सबसे अच्छे दोस्त वो होते हैं जो हर हाल में आपके साथ खड़े रहते हैं, बिल्कुल सैम और डेजी की तरह।